अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू रमज़ान सीरीज़ एपिसोड नंबर 5। आज हम पाकिस्तानी रेसिपी नहीं बल्कि अफ़गानी रेसिपी बनाएंगे जिसका नाम है अफ़गानी बुरानी, जो कि ओल्ड पर्शियन डिश है। चलें तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बैंगन लेंगे और गोल कट कर लेंगे। फिर इन पीसीस पर नमक लगाएंगे और फ्राई करेंगे। जो लोग ऑयल में फ्राई करना नहीं चाहते वो एयर फ्राई भी कर सकते हैं। नमक लगाने के बाद इनको फ्राई करेंगे ऑयल में। जब इनका कलर चेंज हो जाएगा तब इनको हम निकाल लेंगे। अब बारी आती है इस रेसिपी की सॉस बनाने की, जो कि मेन स्टेप है इस रेसिपी का। सबसे पहले दही लेंगे, लेकिन पानी नहीं होना चाहिए, इसमें थिक होनी चाहिए। इस मिक्सचर में हमने 1 टीस्पून काले मिर्च, 1 टीस्पून नमक और 1 टीस्पून लहसुन का पेस्ट डाल के अच्छी तरह मिक्स करेंगे। थोड़े से कुकिंग ऑयल में टमाटर, सब्ज़ मिर्च और कुछ स्पाइसेस डाल के, जिनमें खुश्क धनिया और ज़ीरा पाउडर, तब तक पकाएंगे जब तक ये पेस्ट ना बन जाए। फिर उस पर एक लेयर प्याज की लगाएंगे, फिर एक लेयर टमाटर की लगाएंगे और उसके बाद फ्राई किए हुए बैंगन के पीसेस की लेयर लगाएंगे। अगेन प्याज की एक लेयर लगाएंगे और फिर फ्राई किए हुए बैंगन के पीसेस की लेयर लगाएंगे। फिर इसे कवर करके 5 से 7 मिनट तक पकाएंगे, लेकिन लो फ्लेम पर। उसके बाद एक बर्तन में योगर्ट सॉस डालेंगे। उसकी लेयर लगाने के बाद ये जो सारा मसाला हमने कुक किया है ये ऊपर डाल देंगे। थोड़ी सी सॉस डालेंगे। सॉस ऐड करने के बाद लहसुन और सब्ज़ मिर्च का तड़का तैयार करेंगे। अगर ये तड़का नहीं लगाएंगे तो फिर वो टेस्ट भी नहीं आएगा। ये तड़का लगाने के बाद सब्ज़ धनिया से गार्निश करेंगे और हो गई हमारी अफ़गानी डिश तैयार। ट्रस्ट मी, ये डिश इतने मज़े की बनी थी कि मैं क्या ही बताऊँ। वॉइस ओवर अब कर रही हूँ लेकिन मुंह में पानी आ रहा है। खैर, खुद ट्राई करके देखें। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा।